आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनीर आलम। आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जिसमें आज हम जानेंगे विस्कोडाइन कफ सिरप के बारे में, जिसका खांसी को रोकने के लिए यूज किया जाता है। विस्कोडाइन कफ सिरप एक फाइल 100 ml का पाया जाता है, जिसका MRP मात्र 143 रुपीज़ है। इसे डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। यह एक शुगर फ्री कफ सिरप होने के कारण डायबिटिक पेशेंट द्वारा भी बिना किसी नुकसान के यूज किया जा सकता है। सबसे पहले जान लेते हैं विस्कोडाइन कफ सिरप के कंपोजिशन के बारे में। तो पहला है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम पर 5 ml, गुफेंसिन 50 मिलीग्राम पर 5 ml, टर्ब्यूटालाइन सल्फेट 1.25 मिलीग्राम पर 5 ml और चौथा है मेंथोल 2.5 मिलीग्राम पर 5 ml। किन किन कारणों से खांसी हो सकता है ये भी जान लेते हैं। खांसी तो किसी भी वेदर में हो सकता है, लेकिन मानसून आने के बाद बरसात के मौसम में खांसी होने की संभावना ज़्यादा हो जाता है। थोड़ा पानी में भीगे नहीं कि सर्दी खांसी शुरू। हवा में भी नमी मौजूद रहने के कारण सर्दी खांसी होने की संभावना प्रबल हो जाती है। विस्कोडाइन कफ सिरप में एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड मिला होने के कारण यह गाढ़ा या मोटा बलगम को पतला करने का कार्य करता है, जिससे जमे बलगम को निकलने में आसानी होती है। गुफेंसिन बने बलगम को ख़त्म करने का कार्य करता है, जिससे खांसी में राहत मिलती है। टर्ब्यूटालाइन सल्फेट ब्रोंकाइटिस या खांसते सांस फूलने जैसा कंडीशन में यूज किया जाता है। गले में सुरसुरी या स्वेलिंग को ठीक करने के लिए मेंथोल यूज किया जाता है। इसके अलावा और भी तरह के खांसी को रोकने के लिए विस्कोडाइन कफ सिरप यूज किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन के कारण खांसी होना, श्वास नली और लंग्स में बलगम जमा होने के कारण खांसी होना, बलगम के चिपचिपा होने के कारण खांसी आना, गले के खराश के साथ खांसी आना। आप जान लेते हैं विस्कोडाइन कफ सिरप के डोज के बारे में, इसे कैसे लेना है। एडल्ट डोज एबव 18 ईयर्स 7.5 ml करके दिन में 3 बार लिया जाता है बिना पानी के। बच्चों में एबव 7 ईयर्स 5 ml करके दिन में 3 बार लिया जाता है। अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। साइड इफ़ेक्ट्स के कुछ सिम्टम इस प्रकार देखा जा सकता है, जैसे हाथ पैर में कंपन, थकान, नींद जैसा लगना, भूख में कमी होना, नोजिया या वोमिटिंग हो सकता है। डोज कम कर देने से या दवा रोक देने से ये अपने आप ठीक हो जाता है। और अगर फिर भी दवा लेने के बाद अगर अनईजी और घबराहट फील हो तो दवा को रोककर अपने नज़दीकी डॉक्टर से अवश्य लें। दोस्तों, ये थी विस्कोडाइन कफ सिरप के बारे में जानकारी। कफ सिरप यूज करने के बाद गाड़ी ड्राइव न करें, मशीन ऑपरेट न करें। खांसी होने पर कुछ सावधानियां बरतनी पड़ती है, जैसे खांसी होने पर आइसक्रीम, केला, दही नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, कोई भी दवा यूज करने से पहले अपने विशेषज्ञ का सलाह अवश्य लें। वीडियो देखकर दवा यूज करना हेल्थ के लिए नुकसानदायक हो सकता है। ये वीडियो बनाने का मकसद है जानकारी को बढ़ाना। हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।